दया। हाँ सर, इस दरवाजे को तोड़ दो। ठीक है सर। बाहर कौन है? मुझे लगता है कि सर ये खून अभी के अभी यहाँ पे हुआ है। दया, यहाँ पे कुछ तो गड़बड़ है, पर मुझे भी समझ नहीं आ रहा। दया, बाहर जाके पूछताछ करो। हाँ सर। ए चाय वाले, मैं सीआईडी से दया हूँ। तो मैं क्या करूँ? तुम सीआईडी को नहीं जानते? वो क्या होता है? हैं? सर, यहाँ पे हमारी बहुत बड़ी बेइज्जती हो गई। क्या हुआ दया? ये बोल रहा है कि मैं सीआईडी को नहीं जानता। इसका मतलब तो दया यही हुआ कि मेरे इतने सालों की मेहनत तेल में चली गई। और दया, दोबारा उसे पूछना मत कि हम सीआईडी से हैं। हाँ सर। क्या तुम इस लड़की को जानते हो? हाँ, जानता हो। कौन है ये मेरी बीवी है। इसका मतलब तो यही हुआ कि इसका खून तुमने किया है। अबे साले, वो मेरी बीवी है, मैं उसे क्यों मारूंगा?